तो देखिए ये चले गया हूँ, ये ला, ये देखिए। तो दोस्तों मैं ऐसी गुफा के सामने आ रखा ना, ऐसी अनुभूत गुफा के सामने। ओहो, यहाँ देखिए, यहाँ कुछ इस तरह की गुफा है भैया। तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं हम लोग? आई होप सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। तो दोस्तों हो चुके हैं एक नए दिन में एक प्यारी सी सुबह, और प्यारी सी सुबह के साथ साथ हो रही है मेरे ब्लॉग की शुरुआत मॉर्निंग के 10:30 बजे से। तो दोस्तों चलो कर लेते हैं ब्लॉग की शुरुआत भी आज भी। तो मेरा नाम भरत सिंह रावत है, मैं उत्तराखंड का रहने वाला हूँ। मेरे ज़िले का नाम पौड़ी गढ़वाल है, मेरे ब्लॉग का नाम थलीसैंण है। मैं राठ क्षेत्र से रहने वाला हूँ, और मैं आज आपको इन खूबसूरत तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कि कैसे कैसे रास्ते से जाना पड़ रहा है। यहाँ आगे पहाड़ों में से जाना पड़ रहा है। यहाँ भाई सीधा नीचे गिरेगा, पहाड़ सीधा नीचे जाएगा भाई। यहाँ देख सकते हैं आप, बिल्कुल बेकार रास्ता है। अगर थोड़ा सा भी पैर फिसलेगा तो सीधा नीचे जाऊँगा भाई मैं। देखो आ गया भाई मैं यहाँ पे, और यहाँ से चलते हैं ऊपर। बहुत ही बड़ा पहाड़ है, ऊपर देखते हैं कैसा है क्या है। ओहो, यहाँ पे देखिए आप कैसा है। तो दोस्तों इस वाले रास्ते आए मैं ऊपर, ये देखो कैसा रास्ता है। यहाँ से बिल्कुल थोड़ा सा भी पैर फिसल तो सीधा जाते नीचे में। तो यहाँ से आया मैं, अभी हूँ मैं यहाँ पे। दोस्तों आप देखिए यहाँ पर कैसे चढ़ी हुई है बकरी पेड़ में, और मस्त होके खा रही है वहाँ पे पत्तियों को, बांस की पत्तियों को। तो पहुँच चुके हैं हमारे बकरियाँ एक्चुअली जंगल में, जो कि मेरी साइकिल से पहुँचे, अपने आप नहीं आए वो जंगल। तो मैं भी उनके साथ में हूँ। तो दोस्तों आज कुछ इस प्रकार का जंगल आ रखे हमारे बकरियाँ, ऐसा जंगल है हमारे गाँव का। तो देख सकते हैं हमारे बकरियाँ यहाँ आगे और यहाँ नीचे भी हैं। बिल्कुल जो ये बांस के पेड़ों से छोटे छोटे दाने गिरे हुए हैं नीचे, तो बस उन्हीं से वो अपने गुजारे कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारे बकरियाँ लगे हुए हैं जंगल के ओर जाने के लिए। और मैंने आपको बता ही दिया कि जो ये बांस के पेड़ से छोटे छोटे दाने गिरे हुए हैं ना आजकल, बस उन्हीं में मगन हुए हैं हमारे बकरियाँ। तो दोस्तों मैं ऐसी गुफा के सामने आ रखा ना, ऐसी अनुभूत गुफा के सामने। तो देख सकते हैं आप कैसी गुफा है यहाँ। यहाँ जैसे जंगली जानवरों का डर भी हो सकता है आदमी को। तो दोस्तों मैं आपको इस गुफा को बताते हैं, बहुत ही अनुभूत गुफा है यहाँ पे, जहाँ की जंगली जानवरों का भी खतरा हो सकता है हमें। तो जाके बताता हूँ आपको ऊपर। जैसे तैसे करके पहुँच गया मैं यहाँ ऊपर, यहाँ नीचे से। तो यहाँ देखिए आप कैसा गुफा है भाई। ओहो, यहाँ देखिए, यहाँ कुछ इस तरह की गुफा है भाई यहाँ अंदर। और यहाँ नीचे से आया मैं यहाँ, देख सकते हैं आप। यहाँ बिल्कुल अनुभूत गुफा है भाई यहाँ।
तो कुछ इस प्रकार का जंगल है हमारा, आप यहाँ देख सकते हैं। और बहुत ही छोटे पेड़ हैं, बिल्कुल शानदार जंगल है। और धीरे धीरे करके जा ही रहे हैं हमारे बकरे जंगल की ओर। और आसमान भी बिल्कुल बढ़िया हो चुका है, आज साफ़ हो चुका है। और धूप भी बहुत अच्छी खिली हुई है आज। दोस्तों कुछ इस तरह से बकरियां अपने गुजारा करते हैं। ये देखिए पता नहीं बोल रहा कि क्या दे रहा है मुझे। तो दोस्तों पहुंच चुके हैं हमारे बकरियां जंगल में। और यहाँ जंगल में हमारे गांव के कुछ गौशाला भी हैं। और इन गौशालाओं का नाम है बोगडू बोलते हैं, बोगडू के नाम से जाना जाता है इन गौशालाओं को। और आज हम अपने बकरियों को यहीं तक ले जाएंगे। और यहाँ से ऊपर बिल्कुल दूर के जंगल लग जाते हैं। तो ये रही हमारे गांव की गौशाला हैं कुछ। और इनको बोगडू बोलते हैं इनके लिए। तो बोगडू के नाम से जाना जाता है इन गौशालाओं को। और यहाँ ऊपर हमारी माँ भराड़ी के मंदिर भी है, बिल्कुल ऊंची चोटी में। और ये रही हमारी बकरियाँ खेतों में, यहाँ खेत भी होते हैं जंगल में। और ये हमारा प्यारा सा जंगल। तो दोस्तों टाइम भी 2 बज चुके हैं और मुझे भूख भी लग चुका है। तो मैंने अपने साथ नाश्ता ला रखा है, रोटी सब्जी और चाय। तो चलो अब नाश्ता करते हैं भाई। तो दोस्तों मैंने लंच भी कर लिया अभी। और हमारी बकरियां चली गई हैं यहाँ ऊपर। तो चलते हैं आगे। और टाइम भी 2 बज चुके हैं। तो दोस्तों मुझे बलन भाई मिल चुका है यहाँ पर, जो कि हमारे गांव का है। और बलन भाई आ चुका है अब यहाँ अपनी गाय भैंसों के साथ। और यहाँ जंगल के गौशाला बिल्कुल सुनसान और के हैं। हमारे गांव के गौशाला यहाँ के नाम है बोगडू। तो आजकल लोगों के गाय भैंस आ रखे हैं घर, क्योंकि घर के बहुत ही नज़दीक क्या बोलते हैं बांस की पत्तियाँ खुली हुई हैं, पईद बोलते हैं जैसे। तो बलवन के गाय भैंस रहती है यहाँ जस्ट सामने पे इनके गौशाला है यहाँ उधर। तो क्या बोलते हैं कि बलवन भाई अकेले रहते हैं यहाँ। अब मैं भी बकरियों को लाता है यहाँ जंगल में। तो बिल्कुल आजकल तो बहुत ही उदास जैसा लगता है यहाँ, सुन और का यहाँ जंगल। तो दो यानी 15-20 दिन में आ जाएंगे लोगों के गाय भैंस यहाँ। तो दोस्तों बर्फ़ 8-9 दिन पहले गिर गया था। और अभी तक ना जंगलों में देखो बर्फ़ जैसा पड़ा वैसी है भाई। अभी तक थोड़ा सा भी नहीं पिघला भाई, क्योंकि यहाँ धूप बहुत कम आती है ना, इसकी वजह से यहाँ बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है अभी तक भी। यहाँ देखिए भाई, अब बर्फ़ खाने का तो अलग ही मज़ा है भाई। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे बकरियाँ पहुँच चुके हैं यहाँ बहुत ही जंगल में। और यहाँ अभी तक बर्फ़ भी नहीं पिघला, क्योंकि यहाँ धूप बहुत ही कम आती है। तो देखिए कैसे जा रहे हैं बकरियाँ यहाँ बर्फ़ में से। तो आजकल देखिए यहाँ पे ताला लग चुका है लोगों के गौशाले पे, क्योंकि लोगों के गाय भैंस जा रखे हैं आजकल घर। और यहाँ देखिए बिल्कुल नाले जम रखे भाई यहाँ पे। तो दोस्तों ये रही है हमारी माँ भराड़ी के मंदिर, जो कि एक ऊंची चोटी पत्थरों में रखा गया है। और यहाँ से बिल्कुल दूर तोले के बहुत ही अच्छा नज़ारा दिखता है। और क्या बोलते हैं, तो हेलो यार दोस्तों, अभी भरत सिंह जा रहे हैं पहाड़ पे। तो अभी देखिए ऊपर देखिए वो जा रहा हो पहाड़ पे। तो अभी रास्ता ढूंढ रहा हो अपने जाने के लिए। तो दोस्तों अभी ये कारखाना है वो। तो देखिए ये चले गया हो, ये अल्लाह ये देखिए ये चढ़ गया रे पे पत्थर के ऊपर। अब ऊपर वाले पत्थर में जाएगा इस वाले। चल देखिए हमारा इलाका है ये सारा। देखिए हमारे पड़ोसी गांव ये खेरा और ये खेरा, सारे हमारे गांव के
तो दोस्तों टाइम हो चुका है 4:30 और मैंने अपने बकरे लौटा दिए हैं यहाँ नीचे गौशाला की ओर। तो आप देखते हैं इनका रेस यहाँ से 2 मिनट भी नहीं लगाएंगे भाई अभी, यानी हमको चलने में लगेगा आधा घंटा। तो ये जब रेस लगाएंगे ना तो इतने तेज़ी से जाएंगे कि 2 या 3 मिनट में पहुँच। तो अभी यहाँ पर कांटे के छोटे छोटे पेड़ हैं ना, तो इन पर अभी वो गुजारा कर रहे हैं अपने। तो यहाँ से ना अब नीचे जैसे ही अब बड़े बड़े पेड़ लग जाएंगे ना, क्या बोलते हैं, बांस के, तो उन पर वो छोटे छोटे दाने होते हैं ना, तो उनकी वजह से वो एक ही रेस